मैं कमीना सर। अरे चोट्टा, कमीना तो तू पहले से ही था, अब तो हरामी भी हो गया। कहाँ था इतना तेज? आज तो तुमको छोड़ेंगे नहीं। बताओ, बल किसे कहते हैं? सर, हमारे घर में जो लाइट जलता है ना, उससे बल्ब कहते हैं। अरे चोट्टा, बल्ब नहीं, बल बल। अच्छा, बल्ब। रुकिए सर, आपको प्रैक्टिकल में दिखाते हैं। ए चंगड़ू, खड़ा हो जाता। ये देखिए सर, इसे कहते हैं बल। अच्छा, इसे बल कहते हैं। हाँ। बच्चों, अब मैं तुम्हें गति के बारे में बताऊंगा। बेटा, ये हाथ दिख रहा है? हाँ सर, दिख रहा है।